देखिए, आज मैं एक जगह कलर टीवी देखने के लिए गया था, रिपेयर करने के लिए। उसका साउंड का प्रॉब्लम था, तो टीवी चेक की तो उसकी आईसी ख़राब है और आउटपुट में मतलब बहुत रिस्की काम है वो साउंड का। तो इसकी वजह से मैंने क्या किया, कोई सी भी टीवी हो अगर उसका साउंड का प्रॉब्लम है, खोलने में दिक्कत होती है, कभी कभी बड़ी टीवी होती है, तो आप क्या करें, उसका आजकल ज़्यादातर बहुत सारी टीवी में साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। एलईडी एलसीडी में कभी साउंड आता है, कभी नहीं आता। ऐसी अगर दिक्कत आए तो आपको क्या करना है, उनके घर पे जो भी रिसीवर है, डिश टीवी का हो, सन टीवी का हो, टाटा स्काई हो, उसमें साउंड का कनेक्शन यहाँ से नहीं रहता। उसमें डायरेक्ट आप इधर से पिन लगा के ही आप टीवी में साउंड ले सकते हैं। तो इसके लिए एक तरीका मैंने निकाला है, आप देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। उनके टीवी का उन्होंने 2-3 डीटीएच भी चेंज किए कि शायद हो सकता है डीटीएच से आवाज़ छूट रहा हो, क्योंकि टीवी में कभी कभी आवाज़ आता है और छोड़ देता है। तो इसको लगाने के लिए हम ये आईसी यूज़ करेंगे, साउंड आईसी। ये वाली साउंड आईसी डीटीएच में रहती है, फ्री के चैनल चलने वाला। इसका नंबर है 2025। और ये आईसी के आपको अगर पिन आउट का कनेक्शन देखना है तो आप गूगल पे जाके इसका नंबर डाल के पिन आउट लिख के आप इसके पिन आउट देख सकते हैं। और नॉर्मली देखिए, समझने के लिए, ये जो 2 बड़े कैपेसिटर है, ये आपके स्पीकर के कनेक्शन रहेंगे। देखिए, ये 1 पॉइंट कैपेसिटर का और ये 1 पॉइंट, इधर से आपके स्पीकर लगेंगे और इधर से एक ग्राउंड देना है। इधर आपको 5 वोल्ट देना है। ये आपका इनपुट है, ऑडियो इनपुट। ऐसा आपको कनेक्शन करना है। मैं कनेक्शन करता हूँ और बाद में आपको दिखाता हूँ। इस डीटीएच में इसमें ये है ऐसा प्रॉब्लम कि इसमें 5 वोल्ट का ऑप्शन ही नहीं है। इसमें 12 वोल्ट, 24 वोल्ट और 3.5 वोल्ट, 3.3 वोल्ट। तो आप 3.3 वोल्ट इसको देंगे, ये वर्क करेगी, लेकिन साउंड अच्छा नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको 12 वोल्ट लेना है और 12 वोल्ट के बीच में आपको एक 7805 आईसी लगानी है, ट्रांजिस्टर। देखिए, इस आईसी का नंबर 7805 है। आपको ये आईसी लेनी है। इसमें थोड़ा सा वोल्ट, 12 वोल्ट ज़्यादा है। इसके लिए मैंने इधर बीच में 2 डायोड लगा दिए हैं सीरीज़ में, कि जिससे इसका वोल्टेज थोड़ा सा ड्रॉप होके आईसी को मिलेगा। इसका पूरा कनेक्शन करेंगे हम। आपको सबसे पहले इसके लिए एक हीट सिन लगानी होगी, जिससे आईसी जल्दी ख़राब ना हो। सबसे पहले इसको एक फिट करेंगे। ये देखिए, 2 सप्लाई के हो गए ये, और ये हमारा ऑडियो का वायर है। आपको ऑडियो का वायर देखिए, ये यहाँ से लेना है। जो अपना वाइट और रेड कलर के जो 2 ऑप्शन है, देखिए, ये इसका पॉइंट है। तो आपको यहाँ से ऑडियो का वायर लेना है। मैंने बहुत सारी जगह गया मैं टीवी देखने के लिए। ज़्यादातर टीवी में यही समस्या आ रही है, ऑडियो की
कभी ये भी 1 करना पड़ता है, बाद में अगर ये भी 1 करेंगे और ये भी 2 करेंगे तो आवाज़ आ जाता है। और ज़्यादातर टीवी में आवाज़ ही नहीं आता, कभी कभी आता है और छोड़ देता है। तो आपको देखिए ये एक बार वोल्टेज दिखाता हूँ मैं आपको। इसका 12 वोल्ट ज़्यादा है लेकिन एम्पियर कम है इसका, तो चलेगा ये। देखिए इसका वोल्टेज बहुत ज़्यादा है लेकिन ये एम्पियर कम रहता है, कोई बात नहीं। तो आपको क्या करना है, और ये ग्राउंड पॉइंट आपको बीच में लगा देना है। और ये जो है आपका ये 5 वोल्ट का पॉइंट आपका निकल जाएगा। ये आपका इधर तक कनेक्शन हो गया बराबर। देखिए ऐसे बीच में ग्राउंड और इधर 12 वोल्ट और उस साइड से 5 वोल्ट आउटपुट होगा। और ये देखिए ये ऑडियो का पॉइंट है, इसमें देखिए ऑडियो इनपुट का जो पॉइंट है ये है आईसी में। ये देखिए रेजिस्टेंस आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको सब पॉइंट समझ में आएंगे। सबसे पहले हम ऑडियो इनपुट का इधर लगा देंगे। अभी इसको सप्लाई देंगे 5 वोल्ट का। देखिए ये 5 वोल्ट का पॉइंट है और ये इसका ग्राउंड पॉइंट है। अब आपको स्पीकर, देखिए ये स्पीकर आपको ये स्पीकर लगाना है होम थिएटर का। इसको इधर रख देता हूँ और इसके स्पीकर का कनेक्शन कर लेता हूँ। कुछ ज़्यादा मेहनत का काम नहीं है, बस आप 2 मिनट में कर सकते हैं ये। बस आपको इसका वायर वगैरह सामान बस ये निकालने में टाइम लगेगा, काम आप बहुत जल्दी फास्ट कर सकते हैं। अभी देखिए ये सप्लाई हमारा हो गया 5 वोल्ट का, तो हम इधर से इसमें 5 वोल्ट इनपुट करेंगे। बीच वाला ग्राउंड है, इधर ग्राउंड दे देंगे और ये 5 वोल्ट का पॉइंट है, इधर से आपको 5 वोल्ट दे देना है। देखिए ये पूरा सेट कंप्लीट हो गया, बस कुछ भी नहीं करना है अब आपको। तो मैं एक बार इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। और इसमें आपको ऐसा एक बटन लगा देना है वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए, क्योंकि इस डीटीएच में अगर आप इसका आवाज़ डीटीएच से कम करेंगे और एक पे भी रखेंगे तो फिर भी इसका आवाज़ बहुत ज़्यादा रहता है। तो इसके लिए ये बीच में लगाना पड़ेगा। अगर आपके डीटीएच में एक पर आवाज़ करने से कम हो रहा है तो फिर आपको ये लगाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा है इसलिए मैं इसको लगा के ये भी दिखाऊंगा मैं आपको। सबसे पहले इसका आवाज़ देखेंगे। देखिए मैंने ये चालू किया, ये देखिए स्पीकर। अभी देखिए मैं इसको टच करता हूँ आई इनपुट पे, इनपुट पॉइंट देखिए हमिंग हो रहा है। अगर इसका मैं एक बार
केबल लगा के दिखाता हूँ। देखिए इसके अंदर मैं थोड़ा सा कागज़ डाल देता हूँ। देखिए और एक बार केबल लगा के दिखाता हूँ मैं सिग्नल का। देखिए तो इसमें एक बार हम स्पीकर का कनेक्शन, ये स्विच का कनेक्शन करेंगे वॉल्यूम का। तो आपको देखिए इसमें 3 पॉइंट है। तो आपको क्या करना है, हमने जो ऑडियो इनपुट का पॉइंट है जो डीटीएच से निकला हुआ है तो आपको निकालना है, और इस स्विच में जो बीच वाला पॉइंट है देखिए उस बीच वाले पॉइंट में इसको लगा देना है। इसको लगाने के बाद और 2 वायर लेने हैं। दो वायर लेने हैं आपको। एक वायर आपको ग्राउंड पे लगा देना है। कभी कभी क्या होता है टीवी में बहुत दिक्कत आती है, साउंड आईसी भी चेंज करते हैं हम, लेकिन फिर भी उसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता। तो इसके लिए सबसे बेस्ट तरीका है, डिश टीवी हो या सन टीवी हो, कुछ भी हो, और एक आपको इधर लगा देना है। अभी एक देखिए बीच वाला हमने इनपुट का, ऑडियो इनपुट का है जो डीटीएच में से आया हुआ है, वो बीच में लगा दिया। और इस साइड का जो है इसको हम ग्राउंड कर देंगे, और इसको हम इसके इनपुट में लगाएंगे साउंड के। देखिए अब मैं एक बार डीटीएच को ऑन कर देता हूँ। देखिए हमने ये ऑन हो गया डीटीएच। अब इसका केबल लगाता हूँ मैं। आपको अच्छे से देखिए बंद हो गया। त्याग करी, ऐसा करके आप इसका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं ऐसे वीडियो हमेशा डालता रहता हूँ, और बेल आइकॉन घंटे को दबाना मत भूलिए। धन्यवाद।